بسم الله الرحمن الرحيم هانكلي بارك مارك تورنتو كندا Today is Monday 18th Taraveeh 1st November 2004 Because of the repeated questions from the audience Mufti Sahib again came back to the topic Zakat This is the 9th session on Zakat Today the main focus is on the haram maal Hazrat Maulana مفتی فائد شاہد دامت برکاتہ ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا بزرگوار بھائیوں زکات کے مسائل بیان ہو رہے ہیں مسئلے باقی رہ گئے یہ چار مسئلے آج بیان کر رہا ہوں پھر زکات کا باب بند پھر اس کے بعد میں روزوں کا بیان شروع ہو جو روزوں کے سلسلے کے ضروری مسائل ہیں وہ بیان کریں اس لیے اب جس کو روزوں کے بارے میں کوئی پوچھنا ہو وہ بڑھتے گئے پھر اس کے بعد نماز کے بارے میں ضروری مسائل بیان کروں گا جو بیان کرنے ضروری ہیں نماز کا سارا بیان تو ہو نہیں سکتا مگر جو نماز کے طہارت کے اہم مسائل ہیں وہ بیان کروں پھر اس کے بعد وقت بچا تو حج کے ضروری مسائل بیان کروں اس ترتیب سے زکات کے سلسلے میں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے سلسلے میں آج چند آیات بڑی اہم آئی میں مناسب سمجھتا ہوں کہ پہلے ان آیات پاک کو آپ سن پھر اس کے بعد میں جو چار مضامین باقی ہیں وہ مضامین بیان کروں اللہ قرآن پاک میں مضمون آیا ہے وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُم بِهِ كَافِرُونَ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے جب بھی کسی بستی میں کوئی نذیر آگاہ کرنے والا یہ لفظ عام رسول بھی نذیر ہوتا ہے نبی بھی نذیر ہوتا ہے اور امت کی طرف سے امتیوں میں سے جو داعی ہیں اللہ کے دین کی طرف بلانے والے ہیں وہ ان کو بھی نذیر کا لفظ ہے ایسے ہی دوسرا لفظ ہے وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ کوئی ایسی امت نہیں گزری جن میں نذیر ہم نے نہ بھیجا یہ نذیر لفظ عام ہے ہر امت میں رسول ہونا بھیجنا ضروری نہیں ہر امت میں نبی بھیجنا ضروری نہیں ہر امت میں نذیر ضرور دے اللہ نے بھیجا ہے وہ نذیر رسول بھی ہو سکتے وہ نذیر نبی بھی ہو سکتے اور وہ نذیر کوئی امتی بھی ہو سکتے ابھی تو یاسین شریف شروع ہوگی کہ شروع میں قصہ آئے گا مفسرین کرام یہ کہتے ہیں کہ اس میں جو تین رسولوں کا ذکر ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بھیجے ہوئے امتی تھے جو انصافیہ کی طرف بھیجے گئے دو گئے ان کی بات نہیں مانی گئی تیسرا بھیجا پھر ایک اللہ کے بندے نے بات مانی تھی اسے بھی لوگوں نے قتل کر دیا وہ جو یاسین شریف کے شروع میں کہیں دوسرے رکوع میں جو واقع آ رہا ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فرشتے سے بھیجے ہوئے تھے تو اس لیے لفظ نذیر آیا ہے قرآن کریم میں ایسا کوئی لفظ نہیں آیا ہے کہ ہر امت میں رسول بھیجا گیا ہے ایسا کوئی لفظ نہیں ہے
हर हर उम्मत में नबी भेजा गया है ऐसा भी कोई लफ्ज नहीं है। ये कहा कि हर कौम में हाजी जरूर भेजा गया, हर कौम में नबीर जरूर भेजा गया। अल्लाह ताला ये इशारा फरमाते हैं कि हमने जब भी किसी बस्ती में कोई नबीर भेजा तो उस बस्ती के खुश ऐश लोगों ने, मुद्रित उस बस्ती के खुश ऐश लोगों ने कहा हम तुम्हारी बात नहीं मानते। अल्लाह के नबियों के साथ यही सुनियत रही और आज भी यही कि गिरे पड़े लोग पहले बढ़ते हैं और सच्ची दावत मानते हैं। सच्ची दावत मानने की तरफ गिरे पड़े लोग बढ़ते हैं और सच्ची दावत सबसे पहले वो कबूल करते हैं। नबी ये बात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दावत कबूल करने वाले सबसे पहले वो अफाए मुस्लिमीन कमजोर मुसलमान यानी माली हैसियत से इज्जत और आप इज्जत की हैसियत से कोई हैसियत नहीं उनकी, ऐसे ही लोग बड़े थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। और हमेशा नबियों की दावत से टकराते हैं कुछ ऐसे लोग, ये माल जो है दिमाग खराब कर देता है, दिमाग के सारे तरीके बंद कर देता है, खिड़कियां वो बलोर कोई बात दाखिल दिमाग में नहीं होती है ईमानदारों की। इसलिए जहाँ मालदारी एक एतबार से बहुत अच्छी चीज है, मालदारी एक हदीस में है, गरीब सहाबा ने कहा कि मालदार हमसे आगे जा रहे हैं, मालदारी आगे भी ले जाती है और दिमाग के खिड़कियां बंद हो जाए तो मालदारी पीछे भी हटाती है, ये दो जारी तलवार है। अल्लाह फरमाते हैं कि जब भी हमने किसी बस्ती के अंदर कोई नबी भेजा तो वहाँ के कुछ ऐसे लोगों ने ये कह दिया हम तुम्हारी बात नहीं मानते, इन्ना भी माहौल तुम भी ही काफी हो, वाय क्यों नहीं मानते भाई दलील अक्सर उन्होंने कहा इसलिए हम नहीं मानते कि हमारे पास दौलत तुमसे लिया जाए, हमारे पास में औलाद तुमसे लिया जाए, अल्लाह ने हमें नवाज रखा है, दौलत दे रखी है, औलाद दे रखी, तो जिसने यहाँ नवाज रखा है वो आखिरत में सजा में थोड़ी देगा, वहां भी नवाजेगा। ये है दुनिया पर आखिरत को प्यार किए, हालांकि दोनों में कोई मुनासिबत नहीं क्योंकि दुनिया और आखिरत दो अलग अलग नहीं है, दुनिया और आखिरत जो अलग अलग नहीं है, यहाँ बोलो वहाँ पाको और यहाँ बोया ही नहीं तो आप क्या पाते। जो शख्स है एक ने सीजन पर खेतों में खूब बुवाई की, उस सीजन मेहनत करता रहा और दूसरा इसको भी अल्लाह ने जमीन दे रखी है लंबी चौड़ी, लेकिन वो पूरे सीजन घर बैठा बैठा हुक्का कुड़कुड़ाता रहा, हुक्का पीता रहा, खेत में गया ही बोया ही कुछ नहीं। अब जब फसल कटी और गाड़ियां बैलगाड़ियां और गोपियां नाच भर भर करके आने लगी लोगों के घर, तो अब ये साहब की निगाहें पसारे देख रहे हैं मेरी गोभी आ रही, कहां से तेरी गोभी आए, तू तो सीजन में क्यों हुक्का क्यों कराता रहा था, तेरी गोभी कहां जाए, तो दुनिया मत रहा, ये दुनिया आखिरत की खेती है और ये सीजन है, अल्लाह ने हमें ये मौका और सीजन दिया है, इस सीजन में अगर दुनिया में कोई बोया है तो जन्नत में पाएगा, अगर यहाँ कुछ बोया नहीं है तो जन्नत में क्या मिलेगा। मगर इन अकल के खोयों को समझ नहीं है, उन्होंने कहा कि हमें दुनिया में अल्लाह ने नवाज रखा है, दौलत दी है हमें, औलाद दी है हमें, तो जो खुदा हम पर दुनिया में मेहरबान है वो आखिरत में हमसे नाराज क्यों हो जाएगा, वहां भी हमें नाराज। ये उन लोगों की अब गलत फहमी है, इसे कुरान में बार बार दूर किया गया है कि दुनिया पर तुम आखिरत को प्यार मत करो। उसके बाद अल्लाह पाक ने इनकी इस दलील का जवाब दिया قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون। अल्लाह ने फरमाया कि मेरे प्रयास मत करो, दुनिया में किसी को ज्यादा रोजी मिलती है किसी की रोजी कम होती है तो उसकी मसलहत कोई और, अल्लाह का मकबूल बंदा होना, अल्लाह का मकबूल बंदा होना ये रिज्क का मेयार नहीं, इस दुनिया में रिस्क का ये मेयार नहीं है कि जो अल्लाह का मकबूल बंदा है उसे खूब रोजी दी और जो अल्लाह का नापसंदीदा बंदा है उसकी रोजी कम की जाए, इस दुनिया में रिस्क का ये मेयार नहीं। क्या मेयार है मालूम नहीं,
अगर ये मेयार मालूम हो जाता तो कोई गरीबी न रहता, सब उस मेयार के मुताबिक मौत मर गया। वो मेयार मालूम ही नहीं। एक मौके पर बुजुर्ग से ये फरमाया गया, लोगों से कहो तुम तो आज लग लो दही पर जब तत्कर तुम्हें खैर वो मादत चली अच्छी रैत का मुझे इल्म होता तो मैं तो सारी दौलत इकट्ठा कर देता। ये रैत का मसला है कि अल्लाह की वो क्या हिकमत है और क्या मसले का फरमा है जिसकी वजह से अल्लाह किसी का रिस्क वसी करते हैं, किसी का रिस्क तंग करते हैं, इसका मेयार खोला नहीं किया, उसे रैत रखा गया। अलबत्ता रैत क्यों रखा गया है, वाई वाई का जवाब दे दिया गया, वो ये है कि अल्लाह दौलत देकर भी इम्तिहान करते हैं और दौलत कम करके भी इम्तिहान करते हैं, इसमें भी इम्तिहान है, इसमें भी इम्तिहान। अभी अल्लाह जानते हैं कि कौन से बंदे का इम्तिहान दौलत देकर करना है और कौन से बंदे का इम्तिहान दौलत कम करके करना है, वो ही जानते हैं। बहुत बंदे को जिस तरह से जांचना चाहते हैं, परखना चाहते हैं, उस तरह से परखते हैं। बाकी रिस्क की कभी भी इम्तिहान की बुनियाद पर होती है, कबूलियत की बुनियाद पर नहीं। कुरान करीम में जो ग्रुप में ये आयत आएगी, लौला यकून الناس امة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يلهبون। अल्लाह ने फरमाया कि सब लोग एक ही रास्ते पर पड़ जाएंगे, ये अंदेशा न होता तो जो अल्लाह का इनकार करे उसके यहाँ दौलत के ढेर बना देते हैं, छते सोने की, सीढ़िया सोने की, चारपाइया सोने की, चांदी की, हर सोने चांदी के, ये इनकार दौलत दे देते उनको जो रहमान का इनकार करते हैं उनको। मगर अल्लाह फरमाते हैं हमने ऐसा नहीं किया, ऐसा हम अगर करते तो सब लोग एक ही रास्ते पर पड़ जाते और सारे ही लोग धोखे में आ जाते और ये समझते भाई यही रास्ता अल्लाह के यहाँ पसंदीदा है, ज्यादा अल्लाह का इनकार करो और दौलत हासिल करो। इसलिए अल्लाह फरमाते ऐसा हमने नहीं किया। अल्लाह के नेक बंदों में भी, मोमिनों में भी बड़े बड़े दौलतमंद बड़े हैं जिनके यहाँ दौलत का शुमार ही नहीं, पर नाने शदीना के मोहताज भी है, रात को रोटी नहीं मिलती, सड़क और फुटपाथ पर पड़े मोमिनीन में भी है और कुफार में भी दोनों तरह के, जो अल्लाह का इंकार करने वाले हैं, अल्लाह के दीन को नबियों को रसूलों को नहीं मानते, उनके यहाँ भी बेहिसाब दौलत वाले पड़े हैं और उनके यहाँ भी नाने शदीना के मोहताज है, फुटपाथ पर पड़े। लिहाजा आदमी कोई धोखा नहीं हो, माल मिलने और न मिलने पर आदमी को जिसका मेयार नहीं बनाए। अल्लाह ताला ने वही बात यहाँ फरमाई है, आप जवाब दीजिए कि मेरा परवरदिगार जिसके लिए चाहता है रोजी खुशहाला करता है और जिसके लिए चाहता है रोजी तंग करता है। लेकिन अक्सर लोग उसके बाद ये मजमून है कि माल और दौलत अल्लाह से तरीक करने वाली चीजें नहीं है, माल और दौलत और औलाद को सही इस्तेमाल करो तो ये माल और दौलत और औलाद अल्लाह से तरीक करे, और अगर माल और दौलत और औलाद का सही इस्तेमाल नहीं है तो ये अल्लाह से करीब करने वाली चीजें नहीं है, ये तो खड्डे में डालने वाली चीज है। वमा अमवालुकुम वला औलादुकुम बिल्लती तुकर्रिबुकुम इंदना ज़ुल्फा, ये तुम्हारे जो माल है और तुम्हारी जो औलाद है ये हमसे करीब करने वाली नहीं। इल्ला मन आमन व अमिल सालिह فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون। फरमाया हाँ वो बंदे जो ईमान लाए, सबसे पहले तो ईमान शर्त है, ईमान लाए और उन्होंने नेक काम किया, उस नेक काम के उमूम में माल का सही जगह से हासिल करना, सही जगह से कमाना और अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक खर्च करना, ये नेक काम में दाखिल। ये लंबी हदीस है, कयामत के दिन बंदा जब अल्लाह के सामने खड़ा किया जाएगा तो पांच सवालों के जवाब जब तक क्लियर नहीं हो जाएंगे उसके कदम हट नहीं सकेंगे। उनमें से माल के बारे में ये सवाल होगा, मीन ऐ नक्तसबो वफी मा अनफकहु, कमाया कहाँ से और खर्च कहाँ से। उन पांच सवालों में से दो सवाल माल के बारे में और माल के बारे में दो सवाल कमाया कहाँ से और फिर कमाने के बाद तुमने को खर्च कहाँ किया। अगर कमाया ही ना जायज है
तो अब नाजायज है, हम जाए जिस तरह चाहे हम खर्च करेंगे, नाजायज कमाया है उसको भी कहाँ खर्च करना है, उसके पास उसके मसाइल। इसलिए जो चार मसले बाकी है उनमें से एक माले आराम का हुक्म है, अगर किसी के पास माले आराम आया तो उसको क्या करना है। बहरहाल माल में कमाने में सबसे पहले फूंक फूंक कर कदम रखना है, हलाल और तैयब कमाना है, अगर हराम कमाया है तो पहला तो गुनाह ही होगी। वही मान सको फिर अगर हलाल तरीके पर कमाया है या हराम तरीके पर कमाया है, उस कमाए हुए को क्या किया, कहाँ खर्च किया, उसका भी हिसाब देना है। हराम कमाया और खा गया दूसरा गुनाह हो, एक तो हराम कमाया वो गुना हुआ, फिर उसे खुद इस्तेमाल करके यूज कर दिया आ गए दूसरा गुना हुआ। और अगर हराम कमाया किसी वजह से मगर अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक उसको अपने पास से निकाल दिया, कपट थी डूम छोड़ा दी, तो दूसरा गुना खत्म हो, दूसरा गुना मुताब खत्म नहीं हुआ, उम्मीद है कि पहला भी डूल जाए। और अगर हलाल तरीके पर कमाया है तो हलाल तरीके पर कमाए, अब देखना है कि खर्च कहाँ कर रहा है, अगर खर्च बीच अल्लाह के बतलाई हुई राहों में खर्च कर रहा है सुभान अल्लाह, अगर हलाल गलत जगह अगर खर्च गलत जगह कर रहा है अल्लाह की बताए हुई राहों में खर्च नहीं कर रहा तो कमाया तो हलाल था, वहां तो कोई गुनाह नहीं था, मगर यहाँ खर्च करने में गुनाह मुताहक हो। इसलिए अल्लाह फरमाते हैं इल्ला मन आमना व अमिला सालिहन, मगर एक्सेप्शन है उन बंदों का जो ईमान लाए हैं और उन्होंने नेक काम किए, और उन नेक कामों में माल भी उन्होंने नेक तरीके पर कमाया, नेक तरीके पर खर्च किया, औलाद भी नेक तरीके पर हासिल की और उसके औलाद हो जाने के बाद उनको दीनी तालीम और तरबियत की, तो फरमाया उनके कामों का दो चंद बदला अल्लाह ने, क्यों ये नेकियां है और नेकियों का फायदा है कम से कम 10 गुना तो एवज मिलता ही। वहुम फिल गुरफात आमिनून, और वो जन्नत के कमरों में चैन सुकून से हो। والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون, दूसरे वो लोग हैं जिन्होंने अपने माल और औलाद को अल्लाह के रास्ते से लोगों को रोकने के लिए खर्च है। आज दुनिया में जो गैर मोमिन है वो गैर मोमिन खर्च नहीं करते, बेशुमार खर्च करते हैं क्या बनाने के लिए, अल्लाह के रास्ते से गुमराह करने के लिए, हिंदू बनाने के लिए, ईसाई बनाने के लिए, कुछ कभी बनाने के लिए। ये जो अल्लाह के दीन के अगेंस्ट लोगों को अल्लाह की राह से हटाकर गुमराह करने के लिए जो दिन जो माल औलाद खर्च करते हैं वो अजाब में घसीट लाए जाए, जा नहीं सकते उनको घसीट कर अजाब में लाया जाएगा दो सकते। والذين يسعون في آياتنا معاجزين, इसका मफहूम ये है यसउन फी आयातिना मुआजिजीना का मतलब है, आयात से यहाँ मुराद है दीन की आयात, अल्लाह के दीन को हराने के लिए दौड़ धूप करते हैं, अल्लाह के दीन के हराने के लिए दौड़ धूप करते हैं, उसमें अपनी दौलत खर्च करते हैं। फरमाया ये लोग अजाब में घसीट कर लाए जाएंगे, ये बचकर जा नहीं सकते भाई। ये आयत है तो तमहीद में थी जो मैंने सुनाई थी, असल ये आयत है मुझे इस वक्त अर्ज नहीं करनी थी, जो आयत इस वक्त अर्ज करनी वो अब शुरू होती, लेकिन ये पीछे से जो सिलसिला था वो मैंने बयान किया ताकि अब आयत को समझे। قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين। ये आयत करीमा इस मजमून के आखिर में आई है मोमिनीन से ये खिताब। वो पहले ये की आयत आई थी मुख्तसर, वो वाई का जवाब आई और वो काफिरों से खिताब था, अब ये मोमिनीन से खिताब, लिहाजा अब हमें भी आयत पाक को समझना, वो कुल काफिरों के लिए था ये कुल मोमिनीन के लिए। अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं आप कहिए बेशक मेरा परवरदिगार रिज्क कुशादा करता है जिसके लिए चाहे अपने बंदों में, और जिसके लिए चाहता है रिज्क को कम कर,
यानी तमाम मोमिनीन को रिस्क यकसान नहीं मिलता है, किसी को कम मिलता है, किसी को ज्यादा मिलता है, और हर जगह ऐसा होता है। ये नहीं कि आप मालदार मुल्क में आ गए तो सब मालदार हो गए, ऐसा नहीं है भाई। इन मुल्कों में भी सबको यकसान रिस्क नहीं मिलता, किसी को रिस्क अल्लाह ताला पोशीदा पोशादा करते हैं, किसी को कम करते हैं। क्या हम मालदार मुल्कों में आ गए तो मिलियन बिलियन हो जाएंगे, बिलियन कोई नहीं होती, ये अल्लाह का वास्ता हर जगह के लिए। जब ये बात है तो अब सुनो, फरमाते हैं वमा अनफक्तुम मिन शैइन फहुवा युख्लिफु, और जो कुछ तुम खर्च करोगे अल्लाह उसका एवज दे। जिसका रिस्क तंग किया है वो भी खर्च करे, अल्लाह उसको भी खर्च करने का एवज दे। जिसको अल्लाह ने बेहिसाब दिया है वो भी खर्च करे, उसको भी खर्च, जो खर्च करेगा उसका एवज अल्लाह दे। इन सब बंदों से कहा गया है, जिनका रिस्क तंग किया गया है उनसे भी कहा है कि खर्च करो, अल्लाह उसका एवज दे। जो उसको बेहिसाब दौलत की है उनसे भी कहा अपनी दौलत को साफ बन के मत फेंको, खर्च करो, खर्च करने से घटेगा नहीं, अल्लाह उसका एवज दे। एक अजीब शरीफ है, निहायत आला दर्जे की सही, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोजाना दो फरिश्ते आसमान से उतरते हैं, आसमान और जमीन के दरमियान में फैजाने खड़े होते हैं, और ये कहता है अल्लाहुम्मा, दूसरा कहता है आमीन, फिर दूसरा कहता है अल्लाहुम्मा मुनफिकन तलकन, दूसरा कहता है आमीन, और फिर दोनों आसमान निकल जाते। ये रोज सुबह ये सूरत सूरत होती, ये दुआ करता है कि ऐ अल्लाह जो आपके रास्ते में खर्च करे उसको एवज इनायत कर। दूसरा कहता है अल्लाह की दुआ कबूल कर, आमीन। फिर दूसरा कहता है कि ऐ अल्लाह जो मक्खी जूस बना रहे, जो माल को रोके रहे उसका माल देर करे तबाह कर। तो दूसरा कहता है आमीन, ऐ अल्लाह की दुआ कबूल कर, और फिर दो निकल जाते। निहायत आला दर्जे की हदीस, और जिन वाकयात की दुनिया में, वाकयात की दुनिया में गौर करो, आपको पिछली इंसान की सारी तारीख में और आज इंसानों के मौजूदा अहवाल में कोई बंदा आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करके फकीर हो गया हो, नानी अभी नाका मोहताज हो गया हो। आपको कोई बंदा न पिछली तारीख में मिलेगा न आज मौजूदा इंसानों में मिलेगा। और जितनी चाहो मिसालें ले लो, गुज़िश्ता तारीखों की भी ले लो, आज की भी मिसालें ले लो, इस हिसाब का तो दौलत का कोई हिसाब नहीं, मगर आंखों के सामने सब दौलत दबा हो गई। आंखों के सामने नहीं हुई तो एक दो नजर होते होते सच्चा लाख निकल गया। आपको एक बेशुमार मिसालें मिलेंगी। अब जितनी साल कारून की गुजरी कि कारून को अल्लाह ने कितनी दौलत दी, आते ही लाभ मिनल कुनून ताकतवर गुरु, एक ताकतवर जमात, उसके खजानों की चाबियां मिट्टी से उतारी, खजाने नहीं उन खजानों की जो चाबियां थी उनको एक ताकतवर गुरु बड़ी मुश्किल से उठाता। इसके बारे में कानून को ये फख्र था, इंदमा उची गुरु आला अरे में नहीं दी, ये तो मेरे गुरु का चीज है। लोगों ने समझाया था लेकिन एक वक्त आया तो उसकी निगाहों के सामने उसके माल के साथ उसे अल्लाह ने जमीन में धरता दी, तो आंखों के सामने तबाह हो जाता है माल, वरना एक दो नस्लें होते होते कुछ नहीं रहता। सिर्फ उन लोगों का माल नस्लों में बाकी रहता है जो अल्लाह के रास्ते में दोनों हाथ से खर्च करते रहते हैं, उनका नाम कई नस्लों तक उनका माल बाकी रहता है, अल्लाह उनके माल की हिफाजत करता है। कुरान करीम ने एक वाक्य आपने सुना है कि हजरत मूसा एक अल्लाह के नेक बंदे के पास भेजे गए कि जाओ उनसे इल्म हासिल करो, वो गए, उनके साथ उन्होंने सफर किया है थोड़ा सा। उस सफर में एक वाक्य ये आकीद आया कि एक बस्ती में पहुंचे, भूखे हो रहे थे, हजरत मूसा बोलते थे खाना ही नहीं, बस्ती वालों से कहा भाई हमारी मेहमानी करो कि हमें खिलाओ, तो सब नहीं कर सकते। हजरत खदीर वहाँ एक अल्लाह की तरफ से एक काम के लिए भेजे गए,
वैसे भटकते भटकते नहीं पहुंचे थे, काम के लिए अल्लाह की तरफ से भेजे गए। उस बच्चे में एक जीवा की जो झुक रही, ख्याल था कभी दो चार साल में गिर पड़ेगी, तो हजरत खबीर ने उसको टेक लगाकर जीवा को सीधा कर। ये वाकया पेश आया। मूसा अलैहिस्सलाम ने उस मौके पर कहा, हजरत जी आपने ये काम मुक्त करके उसकी दीवार ठीक कर दी, कम से कम दो रोटी ले लेते तो पेट की भूख मरती। लेकिन हजरत खबीर को अल्लाह की तरफ से काम करने के लिए भेजे गए थे, उसकी उजर छोड़ लेंगे। दरअसल बाद में जो हजरत खबीर ने अपने कामों से पर्दा उठाया कि ये काम मैंने इसलिए किया, ये काम इसलिए किया गया, तो इस काम के लिए ये इस तीसरे काम के लिए उन्होंने कहा कि इस दीवार के लिए दो यतीम बच्चों का खजाना दफन, अगर ये दीवार गिर जाएगी तो लोग लुट ले जाएंगे, और ये बच्चे कभी यतीम नहीं होते हैं। तो अल्लाह ये चाहते हैं कि ये बच्चे जब बड़े हो जाए तब ये दीवार गिरे और ये खजाना ये बच्चे दे। इस आयत करीमा की तफसील में मुफस्सिरीन ने कहा, अच्छा उनका हजरत खबीर ने ये भी कहा कि इन दो यतीम बच्चों के माल की अल्लाह ने ये हिफाजत क्यों की है, वकान अबू हुमा सादे, इन दोनों बच्चों का बाप ने इसलिए उस बाप की नेकी की वजह से अल्लाह ताला ने इन बच्चों के माल की हिफाजत के लिए मुझे भेजा ताकि मैं दीवार ठीक करूँ और अभी दीवार न गिरे। इस आयत करीमा की तफसील में मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ये जो कान अबू हुआ सालेहा, उनका बाप नेक था, ये सातवां बाप था, यानी पूछते हैं सातवां बाप सातवां दादा नेक आदमी था, उसकी नेकी का असर आठवीं पुश्त में पहुंचा। तो इसलिए आप दुनिया की तारीफ देखो, अगर कोई माल कई नस्लों तक मिलेगा तो उन बंदों का माल कई नस्लों तक चलेगा जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, खूब खर्च करते हैं, अल्लाह उनके माल की हिफाजत करते हैं। और जो लोग अल्लाह के रास्ते से खर्च नहीं करते, रोकते हैं, आप देखिए उनके सामने तबाह हो जाता है या एक दो नस्लों में खत्म हो जाता है, कोई जानने वाला भी नहीं रहता है कि ये इनके यहाँ कभी माल दौलत हो। इसलिए मेरे भाइयों, खर्च हरेक को करना, थोड़ा दिया है उसे भी खर्च करो। एक हदीस शरीफ से लिया है, आधा दर्जे की सही, नबी ये बात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा गया, कौन सा सदका अफजल, तो हुजूर ने फरमाया जो जुल मुकिल, थोड़ा सा जिसके पास है, थोड़ा सा जिसके पास है, जो नादार है, जो गरीब है, वो अपनी इंतहाई कोशिश करके खर्च करे, ये खर्च सबसे अफजल। एक दूसरी आला दर्जे की हदीस शरीफ में हुजूर ने फरमाया कि ये खैरात क्या खैरात, जिंदगी भर तो नाम नहीं लिया, अब जब मौत के आसार शुरू हो गए तो उसने कहा इतना फला के लिए, इतना फला के लिए, इतना फला का, इतना फला का, इतना फला का, हुजूर ने फरमाया तेरा है क्या, अब तो ये फला फला का हो जाने वाला है, तेरी तो मौत सामने आ गई है, इस खर्च करने में क्या सवाल है। सवाल उस वक्त खर्च करने में है जब आदमी तंदुरुस्त हो, जब आदमी मालदारी को पसंद करता हो और आदमी गरीबी का अंदेशा रखता हो, उस वक्त जो खर्च किया जाता है उस खर्च करने का सवाल। लिहाजा मेरे भाइयों, जिनके पास थोड़ा दिया है अल्लाह ने वो भी खर्च करो, जो अल्लाह को जरूरत नहीं है, अल्लाह के खजानों में कोई कमी नहीं है, वो जितना चाहे देना जिस बंदे को दे सकते हैं। फिर अल्लाह ताला ने ये क्यों किया है, इंसानों की तरबियत और इस्लाह के लिए किया है, ये जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करना है ज़कात हो या ज़कात के अलावा हो, ये हमारे दिलों में से भूख लगा रंगीला भूख लगी बुरी दिक्कत हमारे अंदर से निकालने के लिए और बंदे को शक्ति बनाने के लिए ये खर्च करने की अल्लाह ने राय रखी। ये बहुत बुरी बीमारी, बखीली बहुत बुरी बीमारी, दरिया दीली ये बहुत अच्छी सिफत, और ये दरिया की भी कैसे पैदा हो और ये बखीली तबियत में जाएगी कैसे, रहन सहन करनी पड़ती, बखीली दूर करने के लिए मालदारी अपनी तबियत में दरिया की भी पैदा करने के लिए, सफावत नफ्स पैदा करने के लिए रहन सहन करनी, ये जो खर्च करने के अल्लाह ने आसान दिए हैं ये हमारे नफूस की इस्लाह के लिए दिए हैं, ताकि हमारे अंदर सफावत पैदा हो, हमारे अंदर दरिया दिली पैदा हो, हमारे अंदर आदि धरती पैदा हो, हमारे अंदर दूसरों का दर्द समझने की सलाहियत पैदा हो। तो ये खर्च करने से गरीबों की मसलियत के लिए नहीं है, अल्लाह को कोई फैज नहीं पहुंचेगा, इसका फैज तो हमें पहुंचता है। कुरान करीम में एक जगह पर अल्लाह पाक का इरशाद है, खुद बिन अमवाली सदाकतन
अब इनसे सत्ता कबूल कीजिए, हुजूर से कहा गया है ये सत्ता निकालेंगे और आपको देंगे तो आप इस सत्ते के जरिए से उनको पाकीज़ा करेंगे, तोताही बेहा और उनका तजिया करेंगे, उनको शिकरा करेंगे, ये जो सत्ता और खैरात देंगे इनसे उनके नुकसान समझेंगे। और जिसको अल्लाह ने बहुत दिया है उसको तो खर्च करना ही चाहिए। कुरान करीम में आगे एक आयत आएगी सूरह हदीद में, ये तुम्हें माल दौलत अल्लाह ने दे रखी तुम्हारी नहीं है, तुम तो हमारे डिप्यूटी हो, हम इन्हें असल हमने तुम्हें मैनेजर के तौर पर दिया। तो अब अगर सेठ बॉस मैनेजर से कहे कि इतना यहाँ खर्च कर, और वो मैनेजर कहे तू कैसा मैनेजर है, तू बॉस देखे इतना कर, लिहाजा जिसको अल्लाह ने बहुत दिया है दिया नहीं है, जिसको डिप्यूटी बनाया है मालिक उसके भी अल्लाह तुझे तो उसने नायक बनाया है, असल बॉस मालिक तुझे हुक्म दे रहा है खर्च करने का सर। और इस खर्च करने में जो बड़ा आदमी माल था उसमें जहाँ उसके नफ्स का, उसके नफ्स का इलाज है माल कमाने में, क्यों नहीं किया तो कुछ न कुछ गड़बड़ हो जाए, ये खैरात करने से वो जो कुछ न कुछ कमाने में गड़बड़ हो गई है उसकी कला भी हो जाए। एक हदीस है आला दर्जे की सही, नबी ये पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मार्केट में तशरीफ ले गए और वहाँ हुजूर ने छोटी सी तकलीफ की, फरमाया या माशर विचार इन्नल बैअ यहज़ुरुहु शैतानु वल इन्स, बनाया कि जो कारोबार है उस कारोबार में शैतान मौजूद रहता है और गुनाह भी मौजूद रहता है, कितनी भी एहतियात से काम करो कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है, ये हुजूर साहब आगे कह रहे हैं। फशूबु बैअकुम बिसदका, फरमाया कि अपने कारोबार में खैरात की मिलोनी करो, यानी जहाँ कमाओ कारोबार करके कमा रहे हो खैरात भी करो, ये खैरात करने से वो जो शैतान ने की थोड़ी बहुत गड़बड़ करवा दी है, कोई गुनाह हो गया है कमाने के अंदर उसकी प्राप्ति, लिहाजा मालदा जिनको अल्लाह ने माल दिया है उनको तो इस मसले से ही खर्च करना है। लिहाजा अल्लाह पाक ये इशारा फरमाते हैं वमा अनफक्तुम मिन शैइन फहुव युख्लिफुहु, जो कुछ भी तुम खर्च करो अल्लाह तुम्हें उसका एवज दे, अल्लाह तुम्हें उनका नायब देंगे, उसको बदला देंगे, खर्च करने से घटेगा नहीं कम नहीं हो, जब ये वादा है अल्लाह का सच्चा वादा है तो फिर उससे क्यों हिचकी जाए। मगर हाँ सुनो, अल्लाह ने खर्च करने के सिलसिले में दूसरी जगह पर कायदा भी दिया बताया, सूरह बनी इसराइल وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا, कहा अल्लाह के रास्ते में खर्च, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की जगह आए तो अपने हाथ को अपनी गर्दन से बांध मत लो, वला तजअल यदका मग़लूलतन इला उनुक, और मुट्ठी पूरी खोल भी मत लो, वला तबसुतहा कुल्लल बस्त, अगर ऐसा करोगे या ऐसा करो, अगर गले से बांध लोगे तो मलूम होकर रह जाओ, मलूम माने हर आदमी फिटकाएगा, हर आदमी मलामत करेगा, मलामत खुर्दा होकर रह जाओगे अगर तुमने हाथ गले से बांध ली। आज मालदारों, आज सोसाइटी में मालदारों की कोई कीमत नहीं, आज सोसाइटी में जो हाथ खुले करके लोगों के दावे करता है दुनिया उनकी कदर कर, करोड़पति हम क्या मुझे गर्ज है मुझे क्या देना, लेकिन जो बंदे दूसरों का तारुण करते हैं उसे उस बंदे से मोहब्बत करते, बल्कि ये बड़ा मालदार जिसके घर से किसी को पानी भी नसीब नहीं हो मरता है तो लोग कहते हैं मरने दो यार, सच कम जहाँ पास पूरा गया दुनिया पास हो, और ये बंदा जो अल्लाह के बंदों को उनके तारुण करता है इसके मरने के बाद अरसे तक लोग रोते हैं, इसे खुला आदमी नहीं रहा, हमारा यूं तावन करता था, हमारा यूं तावन करता था, इस बंदे को लोग होते हैं, इस बंदे के लिए कभी कोई गले में खैर नहीं कहता, कहता है तो ये कहता है कसम समझा पा, लिहाजा अगर हाथ गर्दन से बांध लोगे तो मलूम होकर रह जाओ, और अगर सारा ही हाथ खोल लोगे
वो मशहूर हिम्मत आगे रह जाओ, कमर टूट कर रह जाएगी तुम्हारी, तुम्हारी कमर टूट कर रह जाएगी, हिम्मत आगे हो जाओगे, सारा यहाँ खोल दिया कुछ भी नहीं रहा। पर कुरान करीम ने सिर्फ दो चीजों को कयामुल लिन्नास कहा, लोगों के लिए वो सहारा है, सारे लोगों को लोग उस पर टिके हुए। दो ही चीजों को कयामुल लिन्नास कहा है, एक काबतुल्लाह को और एक माल को। क्या लोग काबतल बैतल हराम कयामुल लिन्नास, और उसकी शराब ये है कि जब तक काबा शरीफ खड़ा है दुनिया आबाद, और काबा शरीफ जब नहीं रहेगा तो कयामत आ जाए। जैसे वो सहारा है काबा पर तमाम इंसानों का वजूद टिका हुआ है, इसी तरीके पर माल के बारे में अल्लाह ने एक जगह फरमाया, वला तूतु सुफा अमवालकुम अल्लती जअलल्लाहु लकुम क़ियामा। एक यतीमों के माल के सिलसिले की आयत है, अगर यतीम बच्चे बालिग हो जाए, बालिग होने पर भी बेवकूफ है, वो माल को सही नहीं साहब में इस्तेमाल कर सकते हैं। अल्लाह ने फरमाया अभी मत दो माल में से, समझ हुई पैदा होने को, ये माल बेकार चीज नहीं है, मामूली चीज नहीं है, इस माल को तो अल्लाह ने लोगों के लिए सहारा बनाया, इस माल ही को तो सारे टिके हुए हैं। तो जब माल सहारा है और सारा हाथ खोल दिए तो कमर टूट जाए, आदमी के हिम्मत होकर रह जाए। जहाँ हाल खर्च करने में भी एहतियात मजबूत रखने को हुक्म दिया गया है अल्लाह ने, बिल्कुल पकी भी आखिरी दर्जे मत उतर आओ और बिल्कुल इससे सखी भी मत बन जाओ कि कुछ भी न रहे और तुम खुद। ये हदीस शरीफ में है, नबी के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनसे पूछा गया अय्यु सदकत अफ़ज़ल, कौन सी खैरात अफ़ज़ल है, तो हुज़ूर ने फरमाया मा काना अन ज़ाहरे ग़िना या मा काना अन ज़ाहरे ग़नी। दूर दूर पड़ा गया, अगर माँ का नाम जाहिर गनीम है तो मानना है मालदार जो खैरात करता है वो अफजल। देखो पहली हदीस में फरमाया था कि गरीब मुफिल जो इंतहाई मेहनत करके पैसा पैसा बचा करके खैरात करता है वो अफजल, यहाँ फरमाया कि मालदार जो खैरात करता है वो अफजल। हजरत शाह रहमान इन दोनों हदीसों के दरमियान में जो तहारुश सा नजर आ रहा है उसकी तस्वीर दी, तस्वीर ये दी है कि सवाब के एतबार से तो ये गरीब की खैरात दिया है और नफ्स की इस्लाह के एतबार से उस मालदार की खैरात आ गई, तो दोनों को खर्च करना है। और अगर माता नाना पढ़ा जाए तो फिर हदीस शरीफ का मतलब ये है कि वो खर्च करना अफजल है कि जिस खर्च करने के बाद भी आदमी वही रहे, अपनी जरूरत के बकदर उसके पास बाकी रहे, ये नहीं कि सारा मजा दिया और दूसरे दिन चप्पल लेकर मांग देने निकला कि कौन सी खैरात है, तो वो मां साहब की बीवी की खैरात नहीं समझे, नहीं अच्छे नहीं इसलिए समझे। ये मौलाना साहब ने मस्जिद में वार कहा अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, औरतें भी मजमे में थी, उनकी बीवी भी थी, बड़े सजा इंसान बड़े बड़े जोर की कपड़े थी, मुझे जलसा खत्म हुआ बीवी ने जाकर सारा घर लुटा अल्लाह के रास्ते में। अब मौलाना साहब तो तकलीफ के बाद में मिठाई चाय पियेंगे फिर जाएंगे घर, जब वो मिठाई चाय पी कर घर गए देखा घर में कुछ नहीं, उन्होंने कहा देखो क्या हुआ जो आए क्या हो, तुमने कभी ट्रॉफी है आपने बजाय नहीं आज मैंने उड़ा दी, तो कह रहा जी बाबू जी वो सब बजाय अपने घर के लिए थोड़े दिया बहुत खैर राज यतीन अल्लाह बेहतरीन जिसे देने वाले आदमी की कारोबार नहीं, आदमी का जॉब रिस्क पहुंचाने वाला नहीं, आदमी की खेती रिस्क पहुंचाने वाली नहीं, रज़ाक वो है। और ये तो अस्बाब रख है, सुराख रख है, पाइप रख है, उस पाइप में से जितनी रोजी अल्लाह आने देंगे उतनी है। दो आदमी अपनी सेम दुकानें होती है, दोनों के पाइप में से रिस्क अलग अलग आता है, दो शख्सों की सेम जॉब होते हैं दोनों का रिस्क अलग अलग आता है, दो शख्सों की व्यक्ति बराबर जमीन होती है दोनों का रिस्क अलग आता है। ये जो अस्बाब है इसके लिए तो पाइप लाइने हैं, ये खुद रिस्क नहीं, ये पानी नहीं है, इन लाइनों में से इन पाइपों में से पानी आता है, वो पानी अल्लाह के यहाँ जाता है, वह हुआ कई राजनीतिक वो बेहतरीन रोजी देने वाले हैं, लिहाजा रिस्क की उम्मीदें उनसे रखो, इससे मत डरो कि अल्लाह के रास्ते में हम खर्च करेंगे तो नादार हो जाएंगे, अल्लाह के बताए हुए उसूलों के मुताबिक खर्च करो।
वो कर्जा जिसकी उम्मीद न रही, एक शख्स ने किसी को कर्जा दिया और वो कर्जा जिसको दिया है वो नामहिंद है, मांग मांग के थक गए, देता नहीं और कोई उम्मीद नहीं रही, तो इसकी जकात का क्या होगा? ये तो पहले बताया कि जो माँ जो पैसा कर्जे हसाना दिया हुआ है वो गोया आपके पास कैश मौजूद है, बस उसकी जकात हर साल की देनी है, चाहे वो कर्जा 5 साल में वापस आए, आपको 5 साल की जकात देनी है। लेकिन अगर कोई कर्जा देने के बाद में ऐसी सूरत पेश आए, वो ना देंगे, मुकर गया है, कोई सबूत नहीं है, या मुकर नहीं गया है मगर ये देता भी नहीं है, या ऐसे रिश्तेदार को दिया गया है कि उस पर पोस्ट भी कर नहीं सकते और ले भी नहीं सकते, तो ऐसा माल शरीयत की इस्तिलाह में कहलाता है माले बीमार। उसकी बहुत सी मिसाल है, पहले जब बैंक नहीं थे और नोट नहीं थे, करंसी सिक्के थे, दीनार दिरहम, अब वो बहुत सारा माल हो तो घर में नहीं रख सकते कि वो डाकू आएंगे, तो उस जमाने में जमीन में माल दफन किए जाते थे, बैंक तो थी नहीं और इतने रुपए कहाँ रखे, तो उसे जमीन में दफन किए जाते, वो दफन एक जगह किए और बुन गए, जगह बुन गए, तो जगह छोटी है या बड़ी, घर में दफन किया वही जगह भूल गया, ये माले जमा नहीं, पूरा घर को मिल जाए, और खेत में दफन किया है, कई बीघों का खेत है, लंबा चौड़ा पलाट है, उस खेत में कहीं दफन किया था, कहां किया मालूम, या जंगल में सरकारी जंगल में कहीं दफन किया था, वो जगह भूल गए, तो अब ये माले पे मारे, ये जो दफन किया गया था भूल गया, ये माले पे मारे, दरिया में कश्ती डूब गई, माल था सोना चांदी गया, निकालने की शक्लें थी पहले भी, अब तो बहुत तरक्की हो गई, लेकिन पहले भी शक्लें थी, कौवा होते थे, गोताखोर होते थे, वो गोते लगाकर जाते थे, बहुत नीचे तक जाते थे, वो लाते थे, शक्लें थी, मगर उससे भी नाकामी हुई, वो माल नहीं मिला, ये माले से मारे, गवर्नमेंट की रेट पड़ी, पहले मुसाफरा होते थे, जैसे अब गवर्नमेंट की रेट पड़ती है, घर में जो घर में पैसा मिला नीचे भी ले गई अब पुलिस थोड़ी वापस देती है, वो इतनी बड़ी दिया ना था थोड़ी, ये भी माले बीमार है, ये रेट पहले भी पड़ती, गवर्नमेंट जो थी बाद लोगों के साथ ही जब्ती कर लेती, ये सब किताबों में शक्लें लिखी है माले और बीमार की, फिर इतफाक मिल गया, तो दूसरा जहाज हुआ उसको होते गोता कलंदर गए, चीजें लाए, तो पहले वाले जहाज डूबा था उसका माल भी निकल आया, और उसमें बजा हुआ अलामा थी, इसे मालूम ये बना का माल है, तो उसके तक जाएगा, या वो इत्तेफाक से कुआ खोदने लगे अपने खेत में और वो कुआ वही खुदा जहां माल दफन था वहां निकल है, या पुलिस वालों को ऊपर से कोई दबाव आया और वो जो माल पैसा दे गए थे उन्होंने लगा दिए 2-4-5-10 साल के बाद, ये बंदा जिसे कोई उम्मीद नहीं रही थी इसने याद आ गया, उसने हमारा कर्जा वापस कर दिया, तो इन तमाम मालों का ये हुक्म है कि ये जब मिलेंगे उसके बाद जकात होगी, मुझे 10 सालों की जकात नहीं, जब मिलेंगे उस वक्त से जकात होगी और औलाने और नहीं, नीति जाली दिरहम नीति उसकी जकात न हो। दूसरा मसला है माले हराम का हुक्म, माले हराम बहुत शक्लों से आता है, मसलन इस जमाने में पैसा बैंक में रखना जरूरी होता है, अकाउंट जरूरी होता है कारोबार के लिए भी, और इन मुल्कों में भी तो मुख्तलिफ वजूहात से अकाउंट जरूरी होता है, और बाल मजबूरियों में फिक्स डिपॉजिट भी कराना कानूनन जरूरी होता है, और बाहर जगह पर सेविंग भी करना पड़ता है, जो बड़ी बड़ी इदारे हैं उनके लिए बैंक में इतनी रकम फिक्स डिपॉजिट होनी जरूरी है, आज उस इदारे पर अचानक कोई हादसा पेश आया है, अचानक कहां से पैसा है, तो गवर्नमेंट का कानून है हमारे इंडिया में, हमारे इंडिया में कानून है कि 3 लाख रुपया बैंक में फिक्स डिपॉजिट जरूरी है एक आने के लिए, ताकि अचानक हादसा पेश आए तो उसके हाथ में पैसे हो, ऐसी बहुत सी चीज है, ये जो बैंक से इंटरेस्ट मिलता है इन शक्लों में, सेविंग में इंटरेस्ट मिलता है, फिक्स में ज्यादा मिलता है, ये जो इंटरेस्ट मिलता है इसके बारे में फतवा उलमाए किराम का ये है कि इसे बैंक में छोड़ना जायज नहीं है, वहां से ले लेना वाजिब, मगर है तो शुद्ध हराम माल है, मगर किसी मसलहत से जिसकी तफसील का वक्त नहीं,
उस माल को सिर्फ इंटरेस्ट की रकम को बैंक में छोड़ना जायज नहीं है, उसे ले लेना वाजिब, मगर है माले हराम। दूसरी मिसाल, एक और ख्वाहिशा थी, उसने अपने फाहिश अमल से पैसे इकट्ठा किए, माले हराम। एक शख्स है चोरियां करता, आदत बुरी थी, उन्हें चोरियां कर करके पैसे जमा किए। अब अल्लाह ने इसको हिदायत दी, अब ये चोरियां अगर मालूम है कि ये फलां की चोरी है तो माल उसे पहुंचाना जरूरी, वो नहीं है उसके वरसा को पहुंचाना जरूरी। लेकिन इतनी चोरियां छोटी बड़ी की है कि पता ही नहीं किससे क्या दिया है, तो अब ये जो माल है माल हरा। कल परसों मैंने एक मसला बताया था कि नमाज बेहयाई और नाजायज कामों से रोकती है, उस पर वालिदों ये सवाल करते हैं कि मस्जिदों में से जूते गायब हो जाते हैं, नमाज क्या करती गली में। वालिद ये सवाल करते हैं कि नमाज रोकती है और मस्जिदों में जूते जा रहे हैं और आखिर नमाज क्या करती गली में, क्यों नहीं वो रोकती नमाजी बंदे को कि जूता मत चोर। उसका जवाब ये है कि नमाजी बंदा जूता नहीं चोराता, चोर नमाज पढ़ने आता। नमाजी बंदा हल्की जूता नहीं चोरा, उसकी चोरा कर कौन गई, जो था जो नमाज पढ़ने आया, नमाज पढ़ने नहीं आया, जूता चोरा नहीं। और वो भी वाक्य है, वाक्य यही बात आ जाए, ऐसे मजमो में वो जो चाहते हैं गाड़ियों में जहाँ भीड़ होगी भीड़ में घुसेंगे और जेब काटेंगे। अगर मौलाना बुखारी साहब रहमतुल्लाह अलैह रोजे अब्दस पर सलाम पढ़ते हुए उनकी जेब काटी। अब जाहिर है बुजुर्ग के मुद्दे पर अल्लाह बुजुर्ग से मोहब्बत करने वाला बंदा भाई की भी जेब काटेगा, उसे जेब काटने के लिए वहां भीड़ मगन होकर के हो जाता है और दूर दूर सलाम अर्ज करता रहता है और सब भीड़ खड़ी होती है, उसी में हजरत का जेब काटी है, कुछ नहीं रहा बिचारों के पास। तो इसी तरह से मस्जिदों में जो चोरियां होती है वो नमाजी नहीं चोरी करते हैं, वो चोर आते हैं नमाज के बहाने से और वो नमाज भी नहीं पढ़ते, ऐसे खड़े हो जाते हैं और जहाँ कहाँ देखो चोर काते होगी और सब आने वाले आ गए, तो जब सब सजदे में जाएंगे तो चुपके से जाकर के चला बचेगा। तो अब ऐसी चोरियां कर रखी, अब अल्लाह ने तौफीक दी और निकाह जीवन किया, तो इस माल हराम को क्या करे। उस माल हराम के बारे में ये हुक्म है कि जो गरीब हो, मुसलमान की भी कोई कमी नहीं, जो गरीब हो ज़कात जिसको दी जा सकती है, इस दर्जे का गरीब हो, तो उसको ये माल बगैर सवाब की नीयत के दे दो मालिक बना। तो वो जो हराम माल हासिल किया गया है उसका गुना नहीं पाल दिया, बैंक से जो इंटरेस्ट आता है उसका यही मतलब है कि गरीबों को, वो गरीब अगर हिंदू है उसे भी दो और सवाब की नीयत मत करो, बगैर सवाब की नीयत के दे दो। सवाल, सवाब की नीयत तो नहीं करेंगे मगर सवाब मिलेगा या नहीं मिलेगा। अल्लाह इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने बताया हुई फवाइद में लिखा है सवाब मिलेगा, अल्लाह इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने बदायुल फवाइद, बदायुल फवाइद उनकी चार जिल्दों में एक किताब है, उसमें लिखा कि सवाब मिलेगा, मगर सवाब सत्य का नहीं है बल्कि अल्लाह के हुक्म के इंतकाम का भी है। ये शरीयत का हुक्म है कि इस हराम माल को तुम गरीबों को दे दो, इस हुक्म पर अमल करना आसान थोड़ी है, इस हुक्म पर अमल करना आसान नहीं है, मगर जो अल्लाह का बंदा हिम्मत करके शरीयत के हुक्म पर अमल करके वो माल अपनी मिल्कियत से निकाल करके गैरों को दे देता है, तो ये जो उसने अल्लाह के हुक्म पर अमल किया उसका सवाब रहा। वो जो माल दे दिया उसका सवाब, अगर वो किसी का है मिल्कियत तो उसके मालिक को सवाब पहुंचे। मसलन ये गुमशुदा चीज हमने ले ली, मालिक बहुत ढूंढा पर मालिक नहीं मिला, तो इसका भी यही हुक्म है कि अगर ये पाने वाला खुद मालदार है तो गरीबों को ये माल दे दे और ये नियत करे कि ये माल जिसका है उसको ये सबसे गलत सवाब पहुंचे। तो इसी तरीके से चोरी का माल है उसका कोई ना कोई मालिक है, तो दे दो उसका सवाब उसको पहुंचेगा, बाकी इसको सवाब पहुंचेगा इम्तिसाले अम्र का कि उसने अल्लाह के हुक्म पर अमल किया। उसके बाद दो मसले जाते, हराम माल की ज़कात वाजिब है या नहीं, अगर हराम माल अपने माल के साथ रला दिया है तो ज़कात वाजिब है और अलाहिदा है तो ज़कात वाजिब नहीं, वही माल ही सारा देना है, वो माल ही सारा गरीबों को देना है, इसकी ज़कात का क्या सवाल है। लेकिन आदमी ने अपने हलाल माल के साथ रला दिया है तो अब मजमूरे की ज़कात देनी,
दूसरा मसला, हमारे यहाँ देवबंद से दो बुजुर्गों ने जो अब दुनिया में नहीं रहे चले गए, इंतकाल दोनों का हो गया, अल्लाह ताला दोनों के दर्जा बुलंद फरमाए, मगफिरत फरमाए, उन दोनों ने ये फतवे दिए हैं कि ये जो बैंक से इंटरेस्ट की रकम आती है उसे इनकम टैक्स वगैरह गवर्नमेंट के टैक्सों में दे सकते हैं। उसी मामी साहब का एक फतवा था, उसी निजामुद्दीन का फतवा, ये दोनों फतवे गलत है, सुन लो अच्छी तरह से, दोनों फतवे गलत हैं। और चूंकि लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक हो गए हैं तो जंगल की आग की तरह दुनिया में फैल गए, अभी दोनों गलत है। उनकी दलील क्या है? उनकी दलील ये है कि हराम माल में सबसे पहला हुक्म है रद अला रद्दिल माल, जो माल का मालिक है उसे रिटर्न करो। तो गवर्नमेंट से हमने टैक्स से इंटरेस्ट गवर्नमेंट से लिया और हमने दूसरे रास्ते से गवर्नमेंट को दे दिए, इनकम टैक्स के रास्ते से, हाउस टैक्स के रास्ते से, मोटर टैक्स के रास्ते से दे दिए, गवर्नमेंट से लिया था, गवर्नमेंट कौन पर पहुंचा, ये उनकी दलील है। बस ये भी एक दलील है और अपनी दलील नहीं। फिर दोनों बुजुर्गों ने अल्लाह उन्हें माफ फरमाए, यहाँ तक फतवे में लिखिए अगर आदमी मेरे ऊपर इंटरेस्ट की रकम है और मुझ पर कोई टैक्स नहीं, दूसरा बंदा जिसको टैक्स देना है ये इंटरेस्ट की रकम उसे दो, वो अपने टैक्सों में दे और उससे खाली रकम ले दो। ये मेरे भाई ये फतवा पसंद गलत है। अगर गवर्नमेंट को वापस करना है, रद अला रद्दिल माल करना है, तो बैंक ने आपको कहां मजबूर किया है कि आप ले, अब छोड़ दीजिए मत लीजिए, नहीं बैंक से लेना तो वाजिब है माशाल्लाह, अगर बैंक मजबूर कर रही हो लेने पर तो फिर आप कहें कर रद्द करो, लेकिन कहने का कोर्ट में हाथ डालते हैं और कैसे गिराते हैं, क्यों चुरा दू, तो अब ये पैसे जिसके यहाँ से कोर्ट में से निकाल के पहुंचाओ, अरे फिर पहुंचाने का नंबर तो दो है, इसलिए पहले कोर्ट में हाथ डालते निकाले क्यों। लिहाजा ये दलील भूगत दलील है, गलत अला रद्दिल माल जरूरी है, ये तो फतवा है मुफ्तियों का कि इंटरेस्ट की रकम बैंक में छोड़ना जायज नहीं है, ये लेना वाजिब है, वाजिब है तो फिर मुफ्तियों का ही वाजिब के बाद फिर आगे आगे मुफ्तियों की का ये फतवा है कि गरीबों को बगैर सवाब की नीयत के देना जरूरी है, तो पूरे फतवे पर अमल करो, मीठा मीठा हक हक पड़वा पड़वा छू छू, ठीक है बात नहीं। अलावा आदमी आप लोग तो कारोबारी लोग हैं, दुनिया के सारे मामला जानते हैं, गवर्नमेंट के जितने टैक्स होते हैं उन सब का रिटर्न ना आता, हमसे गवर्नमेंट हाउस टैक्स लेती है, हाउस टैक्स लेती है तो सड़कों पर बिजली उसी से जलती है, महल्ले में नालियां गंदी उसी से साफ करता है, हम हाउस टैक्स देंगे तो भी तो ये खर्चे होंगे, जो स्ट्रीट में लाइटें जल रही है वो कहां से जल रही है, हाउस टैक्स ही तो जल रही है, नालियां जो गंगी साफ कर रहा है कहां से सफाई हो रही है, वो हाउस टैक्स की रकम यही से सफा हो रहा है, तो हमारा हाउस टैक्स दिया हुआ हमें जाता है, हमसे गवर्नमेंट इनकम टैक्स लेती है, सेल टैक्स लेती है, बैंक टैक्स लेती है, तो वो सारा कहां खर्च होता है, गवर्नमेंट चलती है और मुल्क डेवलप होता है, तो मुल्क डेवलप होता है तो मुल्क के डेवलपमेंट से फायदा भी तो हमें उठा रहे, और गवर्नमेंट चल रही है तो गवर्नमेंट चल रही है जब भी तो हम माफूल और मामूल है, अगर गवर्नमेंट नहीं चल रही है तो कोई आदमी घर से सोया हुआ भी माफूल और मामूल नहीं हो। और इनकम टैक्स जो लोग देते हैं वो गवर्नमेंट से इतनी फैसिलिटियां दे सकते हैं, लोगों को राहें ना मालूम हो तो क्या थी? मतलब मैं ही हूं, मैं देवबल में कारोबार करता हूँ, किताबों का इनकम टैक्स नहीं देता, क्यों नहीं देता, मेरे पास में कोई इज्जत नहीं हिसाब है, नतीजा ये है कि मैं दिल्ली से देवगन कागज से ही मंगवा, मुझे दिल्ली जाकर किताबें चमकानी पड़ती, और अगर मैं बाकायदा किताबों का इनकम टैक्स देना शुरू कर दूं तो मुझे एक फार्म मिले और मैं दिल्ली से कागज देवगन मंगवा सकता हूँ, कोई टैक्स नहीं और एक रिम पर 10 रुपए का मुझे फायदा हो, मगर मैं पहले इनकम टैक्स दू उसके कागजात मेरे पास हो फिर मैं वो फैसिलिटी लू, गवर्नमेंट देने दिया, मगर अपने आप से किसी मजबूरी से ये फैसिलिटी न लेकर मुझे तो मेरी मजबूरी, या मसलन मैं हिंदुस्तान में कारोबार करता हूँ, मैं दुनिया में फॉरन में किताबें नहीं बेच सकता, क्यों नहीं बेच सकता, मेरे पास इनकम टैक्स नहीं अदा करता, अगर मैं इनकम टैक्स से बाकायदा अदा करने लगू तो मैं पूरी दुनिया में किताबें सप्लाई कर सकता हूँ, एल फार्म मुझे मिल जाए और जितना मैं एक स्टैंड लाऊंगा उस पर 15% गवर्नमेंट मुझे दे, अगर कानून है अगर आप $1,00,000 एक्सचेंज लाएंगे तो $15,000 गवर्नमेंट हमें दे,
मगर उसके लिए पहले उन्होंने इनकम टैक्स देना है, उसके बाद वो हमें हेल्प फार्म मिलेगा आगे कर सकते। बहरहाल इनकम टैक्स से जो उनकी शक्लें हैं, अगर आदमी जानने वाला है कि इनकम टैक्स के रास्ते में हमें गवर्नमेंट से क्या क्या फैसिलिटी दिया जाती है तो बेशुमार फैसिलिटियां दे सकता है। लिहाजा ये समझना कि ये जालिमाना टैक्स है, जालिमाना टैक्स नहीं है। आज एक छोटी सी प्रोविंस की हुकूमत चलाकर दिखाओ टैक्स के बोले कैसे दिखाओ और चलाओ के हुकूमत। इसलिए ये जो कुछ इनकम टैक्स दिया जाता है, सेल टैक्स दिया जाता है, पोल टैक्स दिया जाता है, दूसरे टैक्स दिए जाते हैं, उससे नब्बे लोग कराते हैं अभी पर। लिहाजा इन टैक्सों में आप सूद दे रहे हैं तो आप ये सूद यूज कर रहे हैं और ये रकम हराम की रकम है, उसको किसी तरह से यूज नहीं करना, अच्छा से सवाब की उम्मीद भी नहीं रखनी। इसलिए ये जो फतवे जो हमारे यहाँ के बुजुर्गों ने दिए हैं मगर वो फतवे गलत है। जो ये रकम है, जो भी माले हराम है, उसका एक ही रास्ता है, गरीबों को सवाब की नीयत के बगैर से। आप पूछेंगे दलील, हदीस शरीफ सुनो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजे में तशरीफ लिए, उस जनाजे से जब जनाजा कब्रिस्तान गया तो मरहूम की बीवी ने ये सोचा कि बहुत देर हो गई है, नबी इसीलिए हजरत मौलाना फरमान ने हदीस कल सुनाई, यार जिंदा तो बस बात आखिर दावा ना।